वो पूछते हैं मुझसे मेरे दोस्त कितने हैं। वो पूछते हैं मुझसे मेरे दोस्त कितने हैं। इस जहाँ की हर शय से मेरी दोस्ती है। यही तो मुझे मेरी मम्मी ने सिखाया था, इस प्रकृति की ताकत को बताया था। खुले आसमां के नीचे बाहें फैलाकर खड़े होना, खुले आसमां के नीचे बाहें फैलाकर खड़े होना, चाँद की रोशनी में छत पर बेफिक्र होकर सोना, चाँद से बातें करना, तारों के झुंड में सप्तऋषि मंडल को पहचानना, अंधियारी और उजियारी रातों में फ़र्क को पहचानना, चाँद की गति के हिसाब से उसकी दिशा और दशा के हिसाब से जानना, रात्रि के हर प्रहर को, चाँद के आसपास के छोटे और बड़े घेरों के आकार व चमक के हिसाब से जानना, आने वाले अपने समय को, अमृत वेला की बेला में तारों का रास्ता बनना, उस पर सज धज कर तारों के रथ पर सवार होकर भगवान जी का निकलना। कई बार वो धीरे से मेरी मम्मी मेरे कानों में बोलती थी, रितु उठ जा, देख तारों ने रास्ता बना लिया है। मेरे कानों में शहद घोलती थी। प्रकृति में मेरा पहला दोस्त बना चाँद, जिससे मैं करती थी खूब सारी बात। दूसरा दोस्त वो बड़ा सा नीला नभ, जो सुनता था मेरी चाहते सब। तीसरे दोस्त बने वो बादल, छोटे बड़े काले सफ़ेद भूरे घने, जो आते ही थे मेरी सारी इच्छाएं सुनने। मम्मी ने सिखाया था सुबह सवेरे उठते ही मंत्र पढ़ना, हाथों को अपने चूमना, फिर पहला कदम धरती माँ के सीने पर रखने से पहले उनको दोनों हाथों से छूना, नमन करना, पेड़ पौधों को देखकर मुस्कुराना और करना उनका अभिवादन। वो नित देते हैं हमें सुंदर सांसें, शुद्ध खाना, ठंडी पवन। खाना बनाने से पहले, गैस जलाने से पहले करना प्रणाम अग्नि को, उस पर बनाएंगे हम खाना, सब मिलकर खाएंगे खाना वो। ज़मीन पर आलती पालती मारकर बैठते थे हम सब एक साथ, खाना खाना हो या यूं ही करनी हो कोई बात। वो सुख जो मिलता था ज़मीन पर बैठने में, वो मज़ा आता नहीं महंगे फर्नीचर पर भी बैठने में। सुबह की सूरज की थोड़ी थोड़ी रोशनी से जब नींद खुलती थी तो मम्मी सूर्य देव को प्रणाम करती हुई दिखती थीं। सूरज को देखकर वक्त का लगाना अनुमान, उसकी किरणों के ताप से आने वाले मौसम का माँ को हो जाता था ज्ञान। बारिश से गहरी दोस्ती आज भी है बरकरार, मेरे बहुत ज़्यादा खुश या उदास होने पर साथ देने को रहती है वो तैयार। इंद्रधनुष को देखते ही आज भी मैं बच्चों जैसे ताली बजाती हूँ, ज़ोर ज़ोर से कूद कूद कर खूब शोर मचाती हूँ। पानी से सबसे ज़्यादा दोस्ती की, नहाने के नाम पर घंटों बातें करती थी। फिर ज़िंदगी की उलझनों में ऐसी उलझी कि अपने इन दोस्तों से दिल खोलकर बातें करना ही भूल गई। दीप्ति मैम ने बार बार यह कहकर याद दिलाया, किसी से कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, बस यूनिवर्स को अपना दोस्त बना लो, यह याद दिलवाया। और मुझे आज मित्रता दिवस के मौके पर अपने सभी ये दोस्त याद आ गए। वो किस्से, वो बचपन के मीठे मधुर हिस्से याद आ गए। जब मैं कहती थी अपने सहेलियों से कि मेरे दोस्त हैं ये चाँद, तारे, सूरज, हवा, बारिश, बादल, तो सब पकड़ते थे सिर अपना और कहते थे मुझे पागल। वो पागलपंतियाँ ही अच्छी थी। कुदरत तो कम से कम मेरी भावनाओं को खूब अच्छे से समझती थी। पंछियों के सुर कानों को कितने सुरीले लगते थे, पंछियों के सुर कानों को कितने सुरीले लगते थे। बारिश आने वाली है यह हम चींटियों, कीड़े मकोड़ों की चाल से पता करते थे।
चलो अच्छा हुआ बहुत, चलो अच्छा हुआ बहुत, दिल से चेहरे पर मुस्कान आई। नदियों से चंचलता ने धड़कनों में ली अंगड़ाई। हवा के साथ गीत गाकर मिला सांसों को भी चैन। सर्दियों में आग पर तपे हुए दूध को पीते पीते आग पर हाथ सेकने की याद आ गई हर रैन। ज़ोर से कहनी अपनी बात गगन से, ज़ोर से कहनी अपनी बात गगन से, बागवानी करते हुए करनी बातें फूलों कलियों पत्तियों से। गुड़ाई करते वक्त मिट्टी में सने हुए हाथ अच्छे लगते थे। धरती पर बरखा की पहली बौछार की सोंधी सोंधी महक से पाँव अपने आप ही थिरकते थे। कहते हैं ना जितना हो दोस्त पुराना, कहते हैं ना जितना हो दोस्त पुराना, समझता है वो आपके जज्बात निभाता है याराना। दीप्ति मैम, ओ मेरी प्यारी प्यारी दीप्ति मैम, दीप्ति मैम, ओ मेरी प्यारी प्यारी दीप्ति मैम। इस ब्रह्मांड से जो दोस्ती का रिश्ता दिला दिया है आपने याद, इस बेशकीमती नियामत को याद दिलाने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद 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 धन्यवाद।